10 रुपये 100 ग्राम, 20 रुपये 250 ग्राम, 80 रुपया किलो है अदरक भैया। ले जाओ, आओ ले जाओ। जी के खांसी आवत होए, जी के सर्दी होए, जी के जुखाम होए, साथ न ले पावत होए भैया, आओ ले जाओ अदरक ले जाओ। पैसा न होए फ्री ले जाओ दोस्त, आओ ले जाओ। चाय में डायरेक्ट काढ़ा बनाए पी जाओ। इका सर्दी खांसी जुखाम सब दूर हो जाए भैया। आओ अदरक 10 की 100 ग्राम, 10 की 100 ग्राम, 20 रुपये 250 ग्राम ले जाओ। आओ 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 भैया ले जाओ। पैसा हो तो ले जाओ, ना हो तो ले जाओ। इका ले जाओ भैया, ले जाओ ले जाओ। आओ आओ।